अब देखिए कोई नया बंदा पहले ब्रीड फाइनलाइज करे, कहाँ से लेना है वो फाइनलाइज करे, अपने घर की सिक्योरिटी पूरी उस डॉग के हाथ में। फिर मैं कहूँ कि 2 साल आप उसे पाल के तैयार करो, तो उन 2 साल तक घर की सिक्योरिटी कौन करेगा। इसलिए हमने क्या किया हुआ है कि हम सेमी ट्रेंड, फुली ट्रेंड और इवन टेम्पररी बेसिस पे डिप्लॉयमेंट्स अवेलेबल करते हैं कि भाई मुझे इतने से इतने टाइम पे नीड है, या मुझे नीड है लॉन्ग टर्म बट कल से है, या 2 महीने बाद है, 6 महीने बाद, तो उस हिसाब से हमने हर एक लेवल के डिप्लॉयड डॉग जो है रेडी किए हुए हैं कि भाई अलग अलग ब्रीड्स, अलग अलग ब्लड लाइन। मोस्टली हमारा मेन जो है, हम इस लिस्ट पे ज्यादा ध्यान देते हैं। ये नहीं है कि कोई भी पकड़े काट के फाड़ दे। डॉग्स के साथ, बिल्ली के साथ, बच्चों के साथ, मेहमान के साथ, इन लोग के साथ कभी हमला ही ना हो, इतना सेफ हो कि कभी भी ये ना हो कि इंजरी हो गई या एक्सीडेंट हो गया।